बॉलीवुड के जाने माने एक्टर सैफ अली खान के बेटे इब्राहिम अली खान और एक्ट्रेस श्वेता तिवारी की बेटी पलक तिवारी को एक साथ देखा गया है। जी हां, आपको बता दें कि कई दिनों से इन दोनों के अफेयर की खबरें सोशल मीडिया पर सुर्खियां बटोर रही हैं, लेकिन दोनों कभी इसको लेकर रिएक्शन नहीं देते हैं। लेकिन इस बीच इब्राहिम अली खान और पलक तिवारी एक पार्टी में दिखाई दिए हैं। पलक तिवारी और इब्राहिम अली खान करण मेहता की बर्थडे पार्टी में एक साथ दिखाई दिए, तो चलिए इब्राहिम अली खान और पलक तिवारी की तस्वीरें भी देख लीजिए। यहां पर इब्राहिम अली खान एक्टर करण मेहता की बर्थडे पार्टी में ब्लैक शर्ट और जीन्स पहने हुए दिखाई दिए, जहां उनका ये कूल लुक लोगों को काफी पसंद आया। यहीं इब्राहिम अली खान के साथ साथ पलक तिवारी भी इस पार्टी में नजर आई। पलक तिवारी ने इस दौरान ब्लैक कलर की ड्रेस पहनी हुई थी। इस तस्वीर में इब्राहिम अली खान पैप्स के सामने टेंशन दिखाते हुए नजर आए। पलक तिवारी इन वायरल हो रही तस्वीरों में अपने हेयर स्टाइल को ठीक करते हुए नजर आ रही हैं। बता दें कि उन्होंने बिल्कुल सैफ अली खान के बेटे इब्राहिम अली खान के साथ ट्विनिंग की हुई है। इब्राहिम अली खान अपने इस पार्टी में हैंडसम लुक के लिए छाए रहे, तो वहीं पलक तिवारी अपने बोल्ड और सेक्सी लुक के लिए। इस तस्वीर में पलक तिवारी पैप्स को नमस्ते करते हुए भी दिखाई दी। वेल, आपको बता दें कि दोनों के इस ट्विनिंग वाले आउटफिट को देखने के बाद फैंस ने कहना शुरू कर दिया कि भाई भले ये कुछ बोले या ना बोले, लेकिन हाँ, हरकतें तो इनकी बिल्कुल गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाली हैं। इब्राहिम अली खान और पलक तिवारी की कुछ वीडियो भी सामने आ रही हैं। इन वीडियोज में पलक तिवारी और इब्राहिम अली खान एक ही कार से निकलते हुए दिखाई दे रहे हैं। वेल, आप यहां देख सकते हैं कि पलक तिवारी बेहद ही शॉर्ट ड्रेस पहने हुए अपनी टोन लेग्स को फ्लॉन्ट करते हुए दिखाई दे रही हैं। उनके इन किलर लुक्स को देखकर फैंस भी काफी हैरान हैं। इब्राहिम अली खान और पलक तिवारी को इस पार्टी में साथ देखकर फैंस भी काफी खुश हैं। इब्राहिम अली खान और पलक तिवारी की जोड़ी को फैंस ने बेस्ट बताया है। तो वहीं कुछ लोग इन दोनों की तुलना सैफ अली खान और करीना कपूर से करते हुए दिखाई दे रहे हैं। वेल, आप क्या कहेंगे दोनों के इस आउटफिट पर और इस बॉन्डिंग पर? कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं।